वेलकम है आप सभी का जूनियर असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट के इस वीडियो में। आज है 23 जून 2021 और आज से आपकी टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो गई है और ये चलेगी 28 जुलाई तक। तो पहला दिन था तो बहुत ज़्यादा क्रेज़ है बच्चों में ये जानने का कि सर फर्स्ट शिफ्ट में क्या क्या आ रहा है, कैसी पोजीशन वहाँ पर देखने को मिल रही है, कैसे पैराग्राफ्स आ रहे हैं। तो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पता चलने वाली हैं, कौन से टॉपिक से आ रहे हैं। बहुत ही ध्यान से रिकॉर्डिंग सुनिएगा, ईयरफोन का यूज़ करिएगा। और हाँ, एक बात और, इस वीडियो का टारगेट रखते हैं 200 लाइक्स का। वीडियो को लाइक ज़रूर करिया करिए ताकि मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिले और अगली मैं ऐसे आप लोग के लिए वीडियोस लाया करूं। ठीक है, आइए सुनते हैं रिकॉर्डिंग। फ़ोन की स्क्रीन पे हूं और आप सभी लोग रिकॉर्डिंग ज़रूर सुनिएगा, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, ईयरफोन लगा के सुनिएगा। ठीक है, और वीडियो लाइक करते हुए चलिएगा। हेलो। हाँ सर। हाँ सर, टाइपिंग हो गई आपकी? हाँ सर, हो गई। क्या हुआ, कितनी स्पीड आई? सर इंग्लिश में सर नहीं हो पाया, 135 सीटीएम सर रहेगा। अच्छा, इंग्लिश में कम हो गया, और उसमें हिंदी में? हिंदी में 130। अच्छा, हिंदी तो ठीक हो गया, इंग्लिश में कैसे गड़बड़ हो गया भाई? सर उंगली कांप रही थी बहुत तेज। उंगली कहाँ पर ही थी ना। तो कैसा हुआ आया था जो है पैराग्राफ? और सर मीडियम था। मतलब कि जैसे टॉपिक्स क्या क्या थे? तो कुछ पर ध्यान नहीं दिया बिल्कुल। अच्छा, मतलब फिर भी कुछ आइडिया हो कि मतलब कि करंट था कि फिर किस टॉपिक से, कुछ भी ऐसा नहीं आइडिया कि क्या आया था? करंट था सर। करंट था। हाँ सर, और कुछ वर्ड उसमें लॉन्ग वर्ड थे, हाँ। 5-6 बैक करके थे और 5-6 वर्ड एक ही में थे। अच्छा अच्छा, बड़े बड़े वर्ड से इसका मतलब। थे 4-5। अच्छा, मतलब और हिंदी में कैसे फॉन्ट आए थे, मतलब कैसे, मतलब पैराग्राफ था? हिंदी में तो सही था सर, मीडियम था। मतलब कैसा टॉपिक क्या था? टॉपिक सर हो नहीं रहा सर। अच्छा, तो कैसे, मतलब अभी सुबह मैंने एक लोग को कॉल किया था जिन्होंने कंप्यूटर ऑपरेटर निकाल के आए थे, उनका भी कहना था कि सर इंग्लिश नहीं निकाल पाए, हिंदी निकल गई। तो इंग्लिश कुछ टफ आ रहा है क्या, हार्ड हार्ड आ रहा है, टफ? हाँ सर, हार्ड आ रहा है। अच्छा अच्छा, इंग्लिश थोड़ा सा हार्ड आ रहा है। एक्चुअली क्या है ना, लोग हिंदी पे ज्यादा फोकस कर लेते हैं क्योंकि इंग्लिश लोग टाइपिंग वगैरह करते रहते हैं तो उनको लगता है कि इंग्लिश आसान है। बाकी हाँ, ये तो होता है अंदर पहुंच करके। बाकी वो जो है, क्या नाम है, बैक स्पेस वगैरह काम कर रहे थे? हाँ सर, बैक इस पे काम कर रहे थे सर, वैसे ही बिल्कुल आता है जैसे वो मेरी टाइपिंग वेबसाइट है, हाँ टाइपिंग वाला। हाँ। सेम वैसे था, वो 3 सेकंड भी शो कर रहा था। अच्छा, टाइपिंग बाबा की तरह पूरा फोकस उस पे किया। मेरी टाइपिंग। अच्छा, मेरी टाइपिंग, अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ सर, बिल्कुल वैसे ही था। हाँ, बाकी बैक स्पेस वगैरह अच्छे से काम कर रहा था? हाँ सर, सब कुछ काम जो कर आप रहा था। जो आप गलत कर रहे थे वो रेड हो रहा था? हाईलाइट भी हो रहा था। अच्छा अच्छा अच्छा, बस चलिए, सब कुछ तो आपने सही बता दिया, लेकिन बस जो मैंने बताया था सब कुछ हो रहा है, बट आपकी इंग्लिश नहीं निकल पाई, जबकि स्पीड आपकी काफी ठीक ठाक थी। वैसे मैंने कहा था आप लोगों से कि वहां जाकर के बहुत ज्यादा घबराने, जो स्पीड घर पे कितनी हो इससे मैटर नहीं करता है, वहां पर जाकर के अपने आप को कैसे मैनेज करेंगे ये मैटर करता है। वहां पर लोग बहुत ज्यादा घबरा से जाते हैं, ये चीज बहुत ज्यादा दिक्कत करती है। यही चीज मैं बार बार कहता था, सबसे बार बार मैंने वीडियोस में भी कही है कि ये चीज मत करिएगा कोई लोग। वहां जाकर के एक दूसरे से बात करिएगा, अपने आप को, मतलब अपने आप को ये नहीं करना है मैं टाइपिंग देने आया हूँ, ये करके रहना चाहिए कि हाँ चलो एक दूसरे से बात करते हुए रहना है। आप अगल बगल तो नहीं देख रहे थे टाइपिंग करते टाइम? नहीं, कोई दिक्कत नहीं। और सर वो टाइपिंग से भी अगल बगल जो हो रही थी, शोर भी नहीं हो रहा था उससे कोई। हाँ, शोर नहीं, मतलब कि हाँ, मतलब कि वैसे लोग डरते हैं कि कीबोर्ड की आवाज होगी तो बहुत शोर होगा, इतने बच्चे टाइपिंग करेंगे। हाँ, शोर तो नहीं होता है, ठीक है। बाकी एक चीज और ये बता दीजिए कि जैसे जब इंग्लिश की टाइपिंग आपकी हुई और इंग्लिश और हिंदी के बीच में कितना गैप था? 2 मिनट का था। अच्छा, 2 से 5 मिनट का लगभग रहता ही है। हाँ। हाँ। तो बाकी और जो वहाँ पे इन्विजिलेटर काम कर रहे थे, मतलब कि इधर उधर घूम रहे थे, उनका कैसा, मतलब बिहेवियर सब कुछ ठीक था? हाँ ठीक है सर, उनका बता रहे थे, समझा रहे थे। हाँ। सही थी। क्या करना बाकी था। कीबोर्ड आपको एसर का ही मिला था, किसी और कंपनी का था? कीबोर्ड सर एसर का ही था। एसर का ही मिला था। चलिए चलिए, सब कुछ तो सही है, बट वही आपको टॉपिक नहीं याद है, और जो है इंग्लिश आप बता रहे हैं कि टफ आई थी, है ना? हाँ सर, टफ थी। ओके। उसमें 500 वर्ड ऐसे थे जो एक ही में जुड़े हुए काफी बड़े रहे होंगे, है ना, काफी बड़े रहे होंगे। थे। 4-5 वर्ड एक ही में जुड़े थे, बैक करके। हाँ उसमें कहीं गलती करो तो रेड होता था। हाँ। तो जैसे आपको क्या लग रहा है कि 5 स्ट्रोक काउंट हुई होगी कि 1 वर्ड काउंट हुआ होगा? 5 स्ट्रोक काउंट हुई होगी। हाँ। अच्छा अच्छा, चलिए ठीक है, थैंक यू। बस इस बात का दुख है कि इंग्लिश नहीं हो पाया आपका। चलिए कोई बात नहीं, हो सकता है इससे अच्छा कुछ लिखा हो आपकी लाइफ में, है ना?
हाँ सर। चलिए ठीक है, ओके, थैंक यू। तो भाई सुना आप लोगों ने, इंग्लिश जो है थोड़ी सी मॉडरेट लेवल की आ रही, जैसा कि मैंने पहले ही बताया था। बाकी सारी चीज़ें आप लोगों ने सुन रखी होंगी, जो भी उन्होंने कहा कि बैक स्पेस काम कर रहा है, सब कुछ काम कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। बस आप लोग क्या कर रहे हैं, वहाँ पर जा करके बहुत घबरा से जा रहे हैं, तो इसके लिए एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा मैं कि कैसे घबराना वहाँ पर नहीं है पहुँच करके, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई हो, आपको लगी हो कि हाँ मैंने सही आपको एनालिसिस दिया है, तो वीडियो को करिएगा लाइक और चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, और टेलीग्राम पर जुड़िए, वहाँ पर मुझसे आप बातें कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।